राधे राधे दोस्तों। तो आज बृहस्पतिवार है और आज पूजा हो रही है विष्णु भगवान की। आज के दिन लड़कियां फास्ट रखती हैं। इस फास्ट में पीले ही कलर का कुछ भोग चढ़ाया जाता है, पीला ही खाया जाता है और पीले ही कलर के वस्त्र भी पहने जाते हैं। लेकिन पीले कलर के भोजन में हम केले को शामिल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप देख ही रहे हैं केले के पेड़ की हम पूजा करते हैं। हमने ये केले का पेड़ अपने घर पे लगाया हुआ है, इसलिए हम इसकी पूजा करते हैं। यहाँ पे इनकी आरती का समय हो गया है। अब मैंने थोड़ा सा वीडियो बनाया था ताकि आप सबको पता चले कि बृहस्पतिवार की क्या महत्वता है। यह फास्ट जिनकी शादी नहीं हो रही है वो रख सकते हैं, और जिन्हें फाइनेंशियली कोई प्रॉब्लम हो वो भी रख सकते हैं। फुल डिटेल अगर चाहिए तो कमेंट करें।